कैसे हो आप लोग। आज हम लोग खेले जा रहे हैं कार फॉर सेल सिमुलेटर। तो जिन लोगों को नहीं पता कि ये गेम क्या है, तो इसमें भाई क्या नाम है, इसमें ना हम लोगों को गाड़ियाँ लेके बेचनी होती हैं। तो अभी हम लोग ये गेम खेलने जा रहे हैं आज। देखो भाई, मेरे पास एक गाड़ी पहले की है, इसको सेल पे लगाना है बस। जो कि अभी हम लोग करते हैं। पहले अपना ये जो बाहर कचरा वचरा पड़ा है इसको साइड पे कर लेते हैं। जल्दी से इसके अंदर देखते हैं ये क्या हो गया। तो ऑफिस के अंदर करते हैं भाई। यहाँ पर ये अपना कंप्यूटर है, देखते हैं वेब पेज पे जाके। यहाँ हमारी Audi Q7 है, ये हमारी गाड़ी है। हम लोगों ने इसको कितने में ख़रीदा था, $8,423 में, और इसमें इन्वेस्ट किया है $117। इसको हम लगभग $12,000 में बेचेंगे। लगा दिए सेल पे। ये हमारे पास $2,000 है। ऑफिस क्लोज है, ये ऑफिस को ओपन करते हैं। ये ऑफिस भी ओपन हो गया। चलो उधर गाड़ी सेल पे लग चुकी है। वो इस मैंने सेल पे लगाई नहीं गाड़ी। सेव वापसी से करना पड़ेगा सब कुछ। A few moments later. ये लगा दिए सेल पे। आप इसको बंद कर देते हैं दरवाजे को, और भी थोड़ा वेट करते हैं कि ये देखो सेल पे लग चुकी है। इस पे सेल का लोगो वगैरह आ चुका है। नंबर प्लेट भी इसकी काफ़ी अच्छी है। अब हम लोग बस लोगों के आने का इंतज़ार है, कब सारे लोग आएंगे। कंडीशन तो एकदम अच्छी है, मतलब बहुत ही अच्छी गाड़ी की कंडीशन है। यहाँ पर मैम आ गई, हमें ये गाड़ी है, ये गाड़ी बहुत अच्छी है, ले लो सस्ते में बेच रही है। अंदर कहाँ जा रहे हो, ऐसे बात करते हैं। कितने देते हैं हमें, 11 दे रही है, 11,256 दे रही है। तो 800 तो भाई वाह, गाड़ी पिक गई। वाह, $14,000 के हमारे पास। अब चलते हैं हम लोग एक और गाड़ी खरीदते हैं। आज ना ऑक्शन है ना हुए भाई। हम लोग आ चुके हैं नेवर रोड। यहाँ पर काफ़ी सारी गाड़ियाँ हैं। ये गाड़ी कितनी अच्छी है, 14,000 है हमारे पास। इससे बात करते हैं कितने की मिल रही है गाड़ी। 49 की नहीं है, इतना पैसा ये भी नहीं चाहिए हम लोगों को। भी चलते हैं आगे। यहाँ पर एक ये खड़ी हुई है, SUV खड़ी हुई है। ये भी Audi की है, जो शायद वो बेची है अभी। हाँ ये वही है, पर ये काफ़ी डैमेज और ये बहुत महंगी दे रही है। उस तरफ चलते हैं एक बार भाग के। उधर भी काफ़ी गाड़ियाँ खड़ी हुई हैं, इससे बात वगैरह करते हैं। अरे दे रही है तो ये कौन सी है, इतने सही है। हाँ ये कितने दे रही है, 20,000। भाई क्या हो गया, नहीं इतने पैसे। ये लोग किधर, मेरे जेब चेक तो नहीं कर रहे कि सब सिस्टम तो नहीं है क्या। लोग जेब चेक कर रहे हैं। आगे का प्लेट 4 A few moments later. ये होंडा सिविक 2,000 की मिल रही है। देख लेते हैं। मॉडल तो पुराने पर गाड़ी एकदम अच्छी कंडीशन में। कितनी दे रही है, 800 कर रहे, देखते हैं पर। ओ आ गई गाड़ी आ गई।
देखते हैं, ये खुला हुआ नहीं है, पहले स्पेस बढ़ाना पड़ेगा। गाड़ी देखते हैं, अगर इधर मिल गई तो एक और ले जाते हैं। 11,000 अभी भी पड़े हुए, गाड़ी भी तो है, ऐसी भी है यार, ऐसी भी तो अभी ली थी ना। एक ही गाड़ी है, इसका चेक करते हैं क्या रेट है। ये देखते हैं गाड़ी है मर्सिडीज कूपे, पर ये बहुत महंगी दे रही है। T2 टेंशन नहीं, एक दिन पैसा आएगा ना कि फूपरा वगैरह सब खरीद लेंगे, पूरा नेवरोटी खरीद लेंगे भाई, नहीं लोग टेंशन नहीं लो बस। अरे भसड़ी के ख्वाब तो औकात के अनुसार देख ले। यही गाड़ी अपनी ये रही, इसको ही उठाते हैं अभी, नेवरोटी एक चक्कर लगाते हैं, 6 बजने वाले हैं भी। चलो कोई नहीं, घर ही चलते हैं अभी, वैसे भी ये घर जाने का टाइम है। गाड़ी स्टार्ट करी हुई है, वहाँ पर गाड़ी स्टार्ट हो चुकी है।